हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू फादर न्यूज़। में देखिए आप सब ठीक होंगे। सलाम नेपाल, क्या हाल चाल है? बहुत दिनों से बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे कि नेपाल और इंडिया के डिस्प्यूट के बारे में एक और वीडियो बनाए, रिएक्शन दे। हमने इससे पहले काफी वीडियोस के ऊपर रिएक्शन दिया, आप लोगों ने पसंद भी किया, तो आज हम रिएक्शन देने वाले एक्सप्लेनेटेड द डिस्प्यूट नेपाल एंड इंडिया बॉर्डर। इसके ऊपर हम रिएक्शन देंगे। ओरिजिनल वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक आउट कर सकते हो। आपको पता है कि कौन कौन सी जगहों पे डिस्प्यूट चल रहा है या बॉर्डर इशू चल रहा है, ये ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, इनके चैनल को चेक आउट कर सकते हो। ये वीडियो इंग्लिश में है। द हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स इन नेपाल ऑन 13 जून पास्ड अ कंट्रोवर्शियल बिल दैट इंट्रोड्यूस्ड अ न्यू मैप दैट इंक्लूड्स इंडियन टेरिटरीज। इंडिया कॉल्ड दिस मूव एन आर्टिफिशियल एनहांसमेंट ऑफ क्लेम्स विदाउट हिस्टोरिकल फैक्ट्स। सो व्हाई आर द टू साउथ एशियन नेबर्स एट लॉगरहेड and what is the border dispute between India and Nepal? At the heart of this border dispute is a 338 square kilometer strip located in the tri-junction between India, Nepal and China. The three main areas of interest here are Limpidura Pass, Lipu Lake and Kalapani. On 13 June, Nepal deployed armed police force along the border on the Nepali side near Kalapani. This was in response to India constructing a crucial link road in Uttarakhand state going all the way up to the disputed area of Lipu Lake. To make sense of this entire dispute, we must first understand that Nepal's borders are defined by rivers. And to understand why they are defined by rivers, we have to go back to history. To 1816 to be precise, where the Sugauli Treaty was signed, under which Nepal's borders were demarcated. The treaty was a result of a war between the Gorkha Kingdom of Nepal and the British East India Company, which lasted for 2 years. At the end of the treaty, when the borders were marked, it was decided that on the western side, River Kali will mark Nepal's border, while on the eastern side, River Mechi will be the border. So when a river becomes a country's border, the origin of the river becomes crucial. In the Sugauli Treaty, neither the Nepali side or the British East India Company signed on any particular map. And the maps used by the British East India Company in the years that followed the treaty showed that the Kali River originated from the Limpidura Pass, which is on the western side. But the British realized the trade value of this particular pass and over a period of time shifted the boundaries to Kalapani. The monarch who ruled Nepal did not object to it, and over a period of time, this became the border between India and Nepal. For more than 100 years, there was no dispute between India and Nepal over this tri-junction. In fact, during the 1962 war with China, India had deployed troops here to check the Chinese aggression. Even now, Indian troop deployment continues in many parts here. Similarly, pilgrims from India traveling to Mansarovar Shrine take the road via Lipu Lake very often. But things changed in the 1990s when Nepal shifted from a monarchy to a democratically elected government. The newly elected government raised objections regarding this tri-junction with India. Since then, the border dispute has been a serious issue between India and Nepal. In an attempt to solve this entire matter, in 2000, then Indian Prime Minister Atal Bihari Vajpayee had agreed to conduct field surveys near the border. But this process did not go further as India refused to remove troops from the tri-junction till the entire process was done. Similarly, in 2015, India and China agreed to use Lipu Lake to further trade between these two countries. Then Nepalese Prime Minister Sushil Koirala raised strong objections to the entire trade deal. After 5 years, the dispute between India and Nepal has resurfaced, and this time it is serious. Days after Nepal deployed armed police along its border, one Indian citizen was killed in a firing incident. Similarly, the new Nepalese map shows Indian territory within their borders. For India, this tri-junction is strategically important in the defense against China. At the same time, for the Nepalese government, which is facing criticism for the mismanagement of the COVID situation in the country, winning this nationalistic battle is crucial for a political stability. Many believe that the situation can be resolved with diplomatic talks between the two countries. However, since the situation has worsened significantly in this round of border dispute, there are many concerns as to how long will the dispute prolong.
अभी तो ये भी डिटेल नेपाल और इंडिया के बॉर्डर के डिस्प्यूट के बारे में, अगर आपको वो बताया जाए तो 3 महीने से हम इस क्रिटिकल कंडीशन सिचुएशन को हम फॉलो करते हुए आ रहे हैं और हम इसके ऊपर वीडियोस बना रहे हैं और आप लोगों को देख के समझा रहे हैं कि ये जगह नेपाल की है। अच्छा, इस वीडियो में अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा फैक्ट्स जो थे वो ओरिजिनली थे और काफ़ी फैक्ट्स अच्छे थे, बट मेन जगह पे वो यहाँ पे आके वो यही कह रहे हैं। ये वीडियो आई थिंक जिसकी कंट्री की भी नहीं, इंडिया की है, किसी की कंट्री की भी ये वीडियो थी, वो आखिरी में यही आके कह रहा है कि ये जगह इंडिया की है। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि यार देखो नदी वहीं से स्टार्ट होगी जहाँ से ज़्यादा पानी आ रहा है, कम पानी आ रहा है वहाँ से तो थोड़ी स्टार्ट होगी। नेपाल के बॉर्डर की सबसे खास बात यही है कि उसको ये बताया गया कि इन रिवर्स, इन दरियाओं के बीच में इनका ये बॉर्डर है, दरिया से उस पार इंडिया, दरिया से उस पार नेपाल। तो इसमें भी अगर नहीं समझ आने वाली बात है तो वो इंडिया के लोगों को समझ नहीं आ रही। चलो ये भी हो गया कि इंडिया वालों ने कर लिया जो अपनी जगह मान रही, चलो ये भी हो गया, बट आप अगर रोड बना रहे हो कैलाश मानसरोवर के लिए, आप इतना तो बता दो नेपाल के लोगों के लिए कि यार ये वो हम एक रोड बना रहे हैं, हम आपके साथ वायदा कर रहे हैं, आप लोगों को हम किराया देंगे रोड पे चलने के लिए या आपको टैक्सेस देंगे, ये होना चाहिए था। अब वो भी नहीं हो रहा तो बीच में लड़ाई हुई नेपाल और इंडिया की, और इसमें काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन भी आए। कोविड के टाइम पे भी बॉर्डर को बैन किया गया था, बंद किया गया था, और इस दूसरी साइड पे इंडिया और चाइना की जंग स्टार्ट। इधर पाकिस्तान और इंडिया की भी बॉर्डर पे काफ़ी इशू चल रहे थे, काफ़ी बॉर्डर पे फायरिंग हुई। अगर देखा जाए जब इंडिया में, इंडिया के लद्दाख में जब चाइना घुसा, तब भी इंडिया ये नहीं कह रहा था कि चलो ये जो जगह है हम इसको दे दें। अब चाइना ने किया कि वो इंडिया के लद्दाख में घुस गए और वहाँ से नीचे की तरफ आ रहे हैं, उत्तराखंड की तरफ, इन जगहों की तरफ आ रहे हैं। जहाँ तक चाइना की है तो चाइना ने नेपाल को काफ़ी अच्छी तरीके से समझाया और उन्होंने बोला कि हम आपको अपनी आर्मी देंगे, वहाँ पर लेपो लेक के पास में बिठाएंगे, आपको जगह दिला के रहेंगे। अब दोनों जो जगह इस जगह जो कैलाश मानसरोवर के लिए इंडिया का बोला जा रहा है, तो इस पे जो बॉर्डर्स है, बॉर्डर की जो इस जगह है वो काफ़ी गलत है। अब इसमें क्या है कि चाइना के आर्मी ने और चाइना के जो आर्मी के जनरल्स है जो संभालते और वो जो इनके बड़े ओहदे वाले हैं, हमें नाम इतने नहीं आते कि कौन कौन है, तो चाइना वाले नेपाल को बोला कि हम आपको अपनी जगह, आपको आपकी जगह दिला देंगे, बट आपको बशर्त ये कि हम अपनी आर्मी घुसाएंगे वहाँ पे। अब वहाँ पे क्या है कि जब वहाँ पे आर्मी घुसेगी चाइना की लेपो लेक में, काला पानी में, जब चाइना की आर्मी घुसेगी तो एक तो ये कि भाई इंडिया डर जाएगा, उससे ये होगा कि इंडिया डर जाएगा। क्यों डरेगा? क्योंकि वो लेपो लेक पास वो ऐसी जगह है कि वहाँ से इंडिया को कंट्रोल कर सकते हैं, इंडिया के टुकड़े टुकड़े हो सकते हैं, सही है। अब वहाँ से अगर कंट्रोल चाइना की आर्मी में हाथ में आया कुछ टाइम के लिए, जहाँ तक घुस गए, तो वो जगह आपके नेपाल की आर्मी के पास भी आ जाएगी और चाइना के पास भी आ जाएगी। अब उसमें फ़ायदा किसका है? फ़ायदा नेपाल का है। फ़ायदा ये है कि भाई आपको अपनी जगह मिल जाएगी ना, बगैर लड़ाए हुए आपकी आर्मी, बगैर घुसे हुए, जब जैसे चाइना घुसे आप अपनी आर्मी लेके चले जाना, बस आपकी आर्मी वहाँ पे डटी रहेगी और साथ में चाइना की आर्मी भी आपके साथ डटी रहेगी जब तक आप स्टेबल ना हो। तो ये चाइना की आर्मी ने ये बोला था। अगर आपको नहीं पता तो काफ़ी सारे आर्टिकल आए, काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल में भी आए, मैंने 2-3 रिएक्शन भी दिए इस वीडियो से, ऐसे वीडियोज़ के ऊपर। किंगडम ऑफ गोरखा के टाइम की बात करें तो जब पहले की बात है 1871 या 61 के करीब जो लड़ाई हुई थी, उसमें भी यही नक्शों के जरिए ये कहा गया था कि नेपाल के जो बॉर्डर्स है वो दरियाओं के बीच में, रिवर्स के बीच में, और उसके बावजूद भी इंडिया नहीं मान रहा। कि ये क्यों नहीं मान रहा, ये अब मेरे समझ से आउट है कि क्यों नहीं मान रहा। क्या करना चाह रहे हो, चाइना आप लोगों के साथ कितना हेल्पफुल हो सकता है। सो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो चलेगी, वीडियो चलेगी लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैंने अपना रिएक्शन दे दिया, वीडियो वाले ने अपना रिएक्शन दे दिया, वीडियो वाले को क्या लगता था वो उन्होंने बता दिया, मुझे जो लग रहा था मैंने अपने बारे में जो जितना मेरे नॉलेज में मैंने स्टडी किया है इन केस को तो वो मुझे पता चला। आज के लिए इतने, काफ़ी मैं देख लूँ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।